السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي أبدع الأفلاك والعظيم والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم برادران اہل سنت قابل احترام بزرگوار دوستو آئیے ہم اور آپ مل کر بڑے ہی ادب احترام اور خلوص و محبت کے ساتھ ہمارے اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت حضور سید عالم تاجدار دو عالم فخر بنی آدم رحمت للعالمین سید المرسلین طٰہٰ و یاسین انیس الغریبین راحت العاشقین ارواحنا فداہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں جھوم جھوم کر باواز بلند درود و سلام کا نذرانہ پیش کر لیں۔ اللہم صلی وسلم علی سیدنا مولانا محمد معین الجود والکرم وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا رسول اللہ صلاۃ و سلاما علیک یا حبیب اللہ۔ اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے اللہ تبارک و تعالی کی توفیق سے آج ہم عید الاضحیٰ کی نماز ادا کرنے کے لیے احکم الحاکمین اللہ رب العزت کی بارگاہ میں حاضر ہیں۔ یہ اسی کا کرم ہے، اس کا فضل ہے، اس کی توفیق ہے کہ جسے توفیق عطا فرماتا ہے وہ اس کے بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے۔ ہمارے لیے بڑی مسرت اور بڑی خوشی کی بات ہے کہ آج ہمارا عید کا دن ہے، کیونکہ اللہ کے رسول ہم سب کے آقا حضور رحمت عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ہجرت فرمانے کے بعد مدینہ طیبہ میں اعلان فرمایا کہ میں تمہیں خوشی منانے کے لیے عید کے لیے دو دن عطا کرتا ہوں، ایک عید الفطر ہے اور ایک عید الاضحیٰ ہے۔ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان عالی شان کی روشنی میں عید الاضحیٰ یہ بھی ہمارے لیے خوشی کا دن ہے، جس میں ہم خاص طور پر اللہ تعالیٰ کے مہمان بھی ہیں، کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا عیدین کے دن تمام مومن اللہ تعالیٰ کے خاص مہمان ہوتے ہیں، آج کے دن ہم اللہ کے مہمان ہیں، تو جس کی مہمانی میں ہوتے ہیں وہ اپنی شان کے مطابق عطا فرماتا ہے۔ تو آج کے اس مبارک دن میں جہاں ہمیں بے پناہ خوشی ہے، عید کا دن ہے، وہیں پر ہمیں اس چیز کا احساس بھی رکھنا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس کے پیارے دین، اس کے مقدس دین اسلام کے ماننے والے ہیں، اور اسی مقدس دین دین اسلام کے متعلق اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافۃ، اے ایمان والو اسلام میں مکمل داخل ہو جاؤ، اسلام میں مکمل داخل ہو جاؤ۔ گویا اسلام ایک بہت بڑا قلعہ ہے، ایک بہت مضبوط قلعہ ہے، اور آپ جانتے ہو قلعے کے اندر جو آ جاتا ہے وہ ہر طرح سے محفوظ ہوتا ہے۔ پہلے بادشاہوں کا دور ہوتا تھا، بادشاہ ایک قلعے میں ہوتا تھا اور قلعے کی چار دیواری اور پھر اس کا ایک بڑا دروازہ، جو اس کے اندر آ جاتا وہ دشمن کی فوج سے محفوظ ہو جاتا۔ تو یہ دنیاوی ظاہری قلعہ ہے جس میں انسان ایک دشمن کی فوج سے، دشمن کے مقابلے سے محفوظ ہو جاتا ہے، لیکن اسلام ایک ایسا عظیم قلعہ ہے کہ جس میں داخل ہونے کے بعد
मुसलमान शैतान के हमले से महफूज हो जाता है। शैतान उसे कुफ्र की तरफ ले नहीं जा सकता, शिर्क की तरफ ले नहीं जा सकता, अगर सही मानों में इस्लाम में दाखिल हो जाए। और सबसे अजीम इसमें इशारा ये भी है कि जो बादशाह के किले में दाखिल हो जाता है, बादशाह की नवाजिशात उसके साथ होती हैं, रियायतें होती हैं। इस्लाम ये अल्लाह तबारक व तआला का मजबूत किला है, जो इसमें मुकम्मल दाखिल हो जाता है उस पर अल्लाह ताला की रहम करम की बारिश होती है। अल्लाह तबारक व तआला उसे बेपनाह इज्जत और तरक्की अता फरमाता है, क्योंकि कुरान पाक में अल्लाह ताला ने वादा फरमाया है, वलिल्लाहिल इज्जतु वलि रसूलिही वलिल मुमिनीन, अल्लाह के लिए इज्जत है और उसके रसूल के लिए इज्जत है और ईमान वालों के लिए इज्जत है। ईमान वाले जो मुकम्मल इस्लाम में दाखिल हो जाएं, ये बात इसलिए मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि आज के दौर में, चूँकि जैसे जैसे दौर बदलता जा रहा है, हालात बदलते जा रहे हैं, ज़माने के अंदर बहुत सारी तब्दीलियाँ पैदा हो रही हैं, जो पिछले दौर में जो चीज़ें नहीं थी अब काफ़ी चीज़ें ईजाद हो चुकी हैं और अपनी सहूलियात के लिए इंसान बहुत सारी चीज़ें बनाता जा रहा है, नई नई चीज़ों की ईजाद हो रही है। आज से 100 साल पहले कंप्यूटर और इंटरनेट के बारे में कोई सोचता भी नहीं था, लेकिन आज कंप्यूटर इंटरनेट और ये न्यू टेक्नोलॉजी में दुनिया इतनी तरक्की कर चुकी है कि आज इंसान उस पर बहुत ज़्यादा एतमाद भी करता है, भरोसा भी करता है, यकीन भी रखता है। अगर कोई खबर दे तो उसकी खबर का उतना एतमाद और भरोसा नहीं होता जितनी खबर नेट के ज़रिए मिलती है, उस पर एतमाद और भरोसा कर लेते हैं। बहरहाल ये जदीद ईजाद है, न्यू टेक्नोलॉजी है, जिसकी बुनियाद पर आज बहुत सारी तब्दीलियां हमारे अंदर आ रही हैं, रहन सहन में तब्दीली, ख्यालात में तब्दीलियां, बहुत सारी तब्दीलियां, बहुत सारी चेंजेस आ चुकी हैं। आज मैं एक ख़ास पैगाम ये आप तक पहुंचाना चाहता हूं, दुनियावी एतबार से, हालात के एतबार से, रहन सहन के एतबार से तब्दीलियाँ आती रहेंगी, चेंजेस होती रहेंगी, अपने आप को थोड़ा सा बदलना पड़ता है हालात के एतबार से, लेकिन जहां इस्लामी अहकाम की बात आए वहां वही हुक्म होगा जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हो, उसमें कोई तब्दीली की ज़रूरत नहीं है, ना उसको हालात के एतबार से अपनी तबीयत के मुआफिक बदलने की ज़रूरत है। जो अल्लाह का फरमान है, जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, उसी पर कायम रहने में हमारे लिए आफियत है और उसी पर कायम रहने में हमारे लिए आखिरत में नजात भी है। दुनियावी एतबार से अगर कोई ये सोच रहा हो कि अब 14वीं सदी का दौर है, 15वीं सदी करीब आ चुकी है, अब हालात काफ़ी बदल चुके हैं, अब इस्लामी अहकाम को भी बदलना चाहिए और जो कुरान और हदीस में है उन सब को तब्दील करके हालात के मुताबिक बनाना चाहिए, ये गलत सोच है। इसी सोच की बुनियाद पर अकबर बादशाह के दौर में कुछ तब्दीली पैदा हो गई थी, एक नया दीन उसने बनाया था दीन इलाही के नाम से, जिसमें कुफर और शिर्क बहुत सारी चीज़ों को मिला करके उसने नया दीन कायम किया, लेकिन वो ज़्यादा दिन चल ना सका। अल्लाह के महबूब बंदों ने उसका रद्द बलीग फरमाया, फिर उसके बाद लोगों के सामने असल इस्लाम का चेहरा आया तो लोगों ने इसी को कबूल किया कि जो असल अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म है वही हमारे लिए इस्लाम है। आज अगर कोई तब्दीली की बात करता है तो उसकी तरफ तवज्जो देने की ज़रूरत नहीं है, न कुरान बदल सकता है, न इस्लाम बदल सकता है, न अहकाम इस्लाम बदल सकते हैं, न फरमान खुदा बदल सकता है, इसलिए कि कुरान पाक में अल्लाह ताला ने इशाद फरमाया, ला तब्दील ली कलिमातिल्लाह, अल्लाह के कलिमात को कोई तब्दील नहीं, इसमें कोई तब्दीली नहीं हो सकती। जो एक बार हुक्म आ गया अब वो हमेशा के लिए है, क़यामत तक के लिए है, जिस दौर में भी जिन हालात में भी मुसलमान रहेंगे उनके लिए 5 वक्त की नमाजें ही फ़र्ज हैं। अब अगर कोई कहे कि अब नहीं, नया दौर है, बिजनेस और बहुत सारे मसरूफियात ज़्यादा हैं, अब 5 के बजाय तीन ही वक्त की नमाज फ़र्ज हो जाए या 2 ही वक्त की नमाज फ़र्ज हो जाए, ऐसा नहीं हो सकता। जो 5 वक्त की नमाजें फ़र्ज हैं वो 5 वक्त ही की रहेंगी, उसमें न कमी हो सकती है न ज़्यादती हो सकती है।
जो अहकाम इस्लाम कुरान और हदीस की रोशनी में साबित हैं, लिहाजा उसमें किसी किस्म की कोई तब्दीली नहीं हो सकती। ना अपनी तबीयत को के मुताबिक ढालने की कोशिश करें, बल्कि हमें तो ये कोशिश करना है कि हमारी तबीयत अहकाम इस्लाम के मुताबिक हो जाए। हमारी तबीयत, हमारी ख्वाहिशात, हमारी आरजुएं, हमारी तमन्नाएं और हमारी ज़रूरतें अहकाम इस्लाम के मुताबिक हो जाएं, तभी हमारा ईमान सही मानों में पुख्ता होगा। अल्लाह के हबीब हुजूर रहमत आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता यकून हवाहु तबअन लिमा जितु बिह कमा औ कमा क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, तुम में कोई शख्स मुकम्मल मोमिन नहीं हो सकता जब तक के वो उसकी ख्वाहिश मुकम्मल तौर पर उसकी इत्तेबा में हो जाए जो मैं लेकर के आया हूँ। यानी दीन के मुताबिक जब तक हमारी ख्वाहिश नहीं होगी, हमारा ईमान मुकम्मल नहीं होगा, हमारा ईमान पुख्ता नहीं होगा, हमारा ईमान मजबूत नहीं होगा। अज़ीज़ान मोहतरम, आज यही मैं पैगाम देना चाहता हूँ सारे मुसलमानों के लिए। सबसे अहम पैगाम ये है कि अपना ईमान मजबूत करें। ईमान मजबूत करो, ये तुम्हारे लिए सबसे बड़ा हथियार है। आज अगर आप ये मायूसी के दलदल में हो कि ये सोच रहे हो कि आज हमारा कोई सहारा नहीं है, आज हमारे ऊपर बहुत सारी मुसीबतें हैं, बहुत सारे मसाइब व आलाम के पहाड़ हैं, कैसे हम ज़िंदगी गुजारें, कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं, पहले अपना ईमान मजबूत करो, अल्लाह ताला खुद ब अल्लाह ताला का फजल और अल्लाह का करम ऐसा होगा कि हालात खुद ब खुद हमारे मुताबिक हो जाएंगे। हालात हम नहीं बदल सकते, हालात अल्लाह तबारक ताला के फजल व करम से बदलेंगे। यानी कोई अगर ये दावा करता है कि आने वाले दिन अच्छे दिन होंगे, वो झूठा ही होगा और उसका झूठ अनकरीब साबित हो ही जाता है। आज कोई दावा नहीं कर सकता कि अच्छे दिन आएंगे, ये तो रब का फजल है, ये अल्लाह का करम है। जब चाहे हालात बेहतर हो जाएं, जब चाहे हालात बदतर हो जाएं, लेकिन इसमें हमारे किरदार के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है। हमारा किरदार, हमारे अखलाक, हमारी ज़िंदगी, हमारा रहन सहन, हमारे करतूत, ये देखे जाएंगे कि आपकी ज़िंदगी और आपका किरदार क्या है। हालात को बेहतर देखने की का इंतज़ार तो है, लेकिन अपने हालात को भी तो बदलने की कोशिश करना चाहिए, अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने की कोशिश करना चाहिए। हर मुसलमान की एक ज़िम्मेदारी यह है कि वो खुद अपने आप को बेहतर बनाने की कोशिश करे, इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल से हालात खुद ब खुद बेहतर हो जाएंगे। ये जो कुछ हालात हम देख रहे हैं, ख़ास तौर पर हमारी कौम के नौजवानों का हाल तो ये हो गया है कि अल्लाह की पनाह, कुछ कहते हुए हमें शर्म महसूस होती है। बहुत सारे ऐसे नौजवान हैं जिन्हें पता ही नहीं है कि इस्लाम क्या है, अहकाम इस्लाम क्या है। उनकी ज़िंदगी को देखने के बाद कभी कभी सर शर्म से झुक जाता है, ये मुसलमान हैं, इन्हें पता ही नहीं है कौन सी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। ऐ मुसलमान नौजवानों, तुम दुनिया में इमामत के लिए भेजे गए हो, दूसरों की इख्तिदा के लिए नहीं, बल्कि तुम खुद इस्लामी अहकाम पर अमल पैरा होकर अल्लाह के फजल से ऐसी शान बनाओ कि दूसरी कौमें तुम्हारी इख्तिदा करें, दूसरी कौमें तुम्हारे पीछे चलें। ये नहीं कि तुम दूसरी कौमों के पीछे चलो, तुम तो इमाम बनाए गए हो, तुमको अल्लाह ने बहुत अजीम रुतबा अता फरमाया है और अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी का शर्फ अता फरमाया है। ये कोई मामूली नेमत नहीं, बहुत बड़ी नेमत है। जिस नेमत के लिए पिछली उम्मतें तरसती रहीं, उस नेमत को पाने के बाद भी आज अगर मुसलमान नौजवान किसी दूसरी कौम की इत्तबा और पैरवी और उनके नक्शे कदम पर चल रहा है, तो ये बहुत बड़ी बेवकूफ़ी होगी। इसीलिए कुरान पाक में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु उदखुलू फी सिल्मि काफ्फा वला तत्तबिऊ खुतुवाति शैतान इन्नहू लकुम अदुव्वुन मुबीन। ए ईमान वालों, इस्लाम में मुकम्मल दाखिल हो जाओ, पूरी तरह से दाखिल हो जाओ और शैतान के नक्श कदम पर न चलो, क्योंकि वो तुम्हारे लिए बहुत ही खुला दुश्मन है। आज सबसे बड़े अफसोस की बात यह है कि एक मुसलमान मुसलमान को दुश्मन समझ रहा है, हालांकि मुसलमान का सबसे बड़ा दुश्मन शैतान है।
शैतान को तो दुश्मन नहीं समझ रहे हैं, शैतान को अपना दोस्त समझ रहे हैं, उसी के कहने के मुताबिक चल रहे हैं, और एक मुसलमान से दुश्मनी, अल्लाहु अकबर। लिहाजा यहाँ पर और एक ख़ास पैगाम दे करके मैं अपनी गुफ्तगू यहीं ख़त्म कर रहा हूँ। ये पैगाम भी तमाम मुसलमानों के लिए है, चाहे मर्द हो या औरत, पूरे मुआशरे के अंदर ये फ़िज़ा और ये सदा गूंजनी चाहिए। अल्लाह के हबीब हमारे आका सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अद्दीनुन नसीहा, दीन खैर ख्वाही का नाम है। खैर ख्वाही यानी हमारा दीन, हमारा इस्लाम, जिसकी एक बेहतरीन तारीफ, एक बेहतरीन अंदाज में इंट्रोडक्शन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूं फरमाते हैं, दीन खैर ख्वाही का नाम है, यानी भला चाहने का नाम दीन है। अल्लाह की खैर ख्वाही, अल्लाह के रसूल की खैर ख्वाही, और इमामों की खैर ख्वाही, और तमाम मुसलमानों की खैर ख्वाही। यह हदीस पाक की रोशनी में अर्ज कर रहा हूँ, रसूल गिरामी वकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह के अहकाम पर अमल करना, फरमाने खुदा के मुताबिक अमल करना, ये अल्लाह की खैर ख्वाही है। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो लेकर के तशरीफ़ लाए, हुजूर की जो इरशादात हैं उन पर अमल करना, ये रसूल की खैर ख्वाही है। और जो इमाम बनाए जाएँ, जो मुक्तदा बनाए जाएँ, और जिनकी इमारत में हम मौजूद रहें, उनकी इत्तबा और पैरवी करना, ये इमामों की खैर ख्वाही है। और आखिर में हुजूर ने इरशाद फरमाया, वली आमतिल मुस्लिमीन, तमाम मुसलमानों की खैर ख्वाही भी लाजिम है। हर मुसलमान की खैर ख्वाही का जज्बा हमारे अंदर मौजूद होना चाहिए। हज़रत जरीर बिन अब्दुल्लाह बजली रदियल्लाहु अन्हु, एक बड़े जलील कदर सहाबी हैं, वो इरशाद फरमाते हैं, एक मरतबा मैं रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ और अर्ज़ करने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मैं आपसे बैत लेना चाहता हूँ, बैत करना चाहता हूँ, क्योंकि हुजूर ने बैत बहुत सारे सहाबा की बैत की थी। हज़रत जरीर बिन अब्दुल्लाह बजली ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह मैं बैत करना चाहता हूँ। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हाँ मैं बैत करूँगा, और साथ साथ एक शर्त भी रखूँगा इस बात के, तमाम मुसलमानों की खैर ख्वाही पर बैत लो। तो हज़रत जरीर बिन अब्दुल्लाह बजली कहते हैं, या रसूलल्लाह मैं उसी पर बैत लूँगा। यानी बैत का मतलब एक अहद लेना, एक वादा करना कि मैं अल्लाह के अहकाम पर अमल करूँगा, गुनाहों से बचता रहूँगा, बुराइयों से बचता रहूँगा, शरीयत के मुताबिक चलूँगा, ये अहद होता है जिसको बैत कहा गया। और आखिर में हुजूर ने इरशाद फरमाया, हर मुसलमान की खैर ख्वाही पर बैत लो, यानी हर मुसलमान के साथ भला चाहने का अहद करो। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद अगर आज हमारी कौम मान जाए, तो मैं यकीन के साथ कहूँगा इतनी तरक्की पर होगी कि दूसरी कौमें देख करके रश करेगी। आज हमारी तरक्की में सबसे बड़ी रुकावट खुद हमारे बहुत सारे अफराद हैं, जो एक दूसरे की दुश्मनी में एक दूसरे को गिराने पर तुले हुए हैं। अल्लाह ताला उन्हें हिदायत नसीब फरमाए। अजीज़ा ने मोहतरम, इस्लाम के अहकाम, पैगाम इस्लाम एक बड़ा अजीम पैगाम है, उसकी तरफ तवज्जो देने की कोशिश करें, और शरीयत मुतहरा के अहकाम को पढ़ने, सीखने, समझने की कोशिश करें, उसके मुताबिक अमल पैरा होने की कोशिश करें। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक खैर नसीब फरमाए, अहकाम इस्लाम पर, शरीयत मुतहरा पर अमल की तौफीक अता फरमाए, और उसके हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सच्ची गुलामी करने का हमें अल्लाह ताला शर्फ अता फरमाए, तौफीक अता फरमाए, और ईमान पर जिंदा रखी, ईमानी पर खात्मा नसीब फरमाए। आमीन बिजाही नबी अल अमीन अलैहिस्सलातु व तस्लीमु व मा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।